राज्य रे वर्षा विपद घूर्णिबलय प्रभाव रे राज्यर विभिन्न स्थान रे प्रबल वर्षा लागि रहितबा बेले आज लघुचापर रूप नेब बंगोपसागर सृष्ट घूर्णिबलय। आज 11 जिल्ला रे प्रबल रु अति प्रबल वर्षा रे सतर्क करिछि पाणिपाग केन्द्र। जगतसिंहपुर, पुरी, खोर्धा, गंजाम, कंधमाल, बौद्ध, बलांगीर, कंधमाल, कोरापुट, मालकानगिरी रो प्राय 7-20 सेंटीमीटर पर्यंत वर्षा हेबार आशंका रहिछि। तेणु ए सबु जिल्ला गुडीकु ऑरेंज अलर्ट जारी करा जाइछि। तेबे 8 और 9 तारीखें वर्षार प्रभाव अधिक रहिबो। 8 तारीखें राज्यर समस्त जिला को वार्निंग करा जाइथिबा बेले जगतसिंहपुर, पुरी, खोर्धा रे प्रबल रु अति प्रबल वर्षा ने सतर्क कराइछि पाणिपाग विज्ञान केन्द्र। लघुचाप प्रभाव रे समुद्र मध्य रे पवन रो वेग 45-55 और सर्वाधिक 65 किलोमीटर रहिबो। 11 तारीख जाय समुद्र अशांत रहुथबारु एही समय रे समुद्र मध्य को न जिबाकु मत्स्यजीवी को बारण करा जाइछि। गतकाली विभिन्न स्थान रे प्रबल वर्षा होइतिबा बेले अनेक स्थान रे कृत्रिम बन्या परिस्थिति सृष्टि होइतिला। खोर्धा और राजधानी भुवनेश्वर रे जल निष्कासन होइन पारिपारु रास्ता उपरे 4-5 फुट रो पानी चलिबा सह अनेक गाड़ी मध्य फसी रहिथिला। पुरी, बड़दांड, कटक और मालकानगिरी रे मध्य वर्षा विपद देखिबा को मिलिथिला। तेबे कोरापुट बंधुगां रे सर्वाधिक 150 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड करा जाइथिबा पाणिपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु सूचना मिलिछि। ते बाबदरे अधिका अपडेट देबे जयपुर आम प्रतिनिधि मनोज दास एवं भुवनेश्वर आम प्रतिनिधि कविता स्वाई आम सहित लाइव जोड़ी होती। कविता प्रथमे आपण पाखु जिबाकु चाहिबी। कविता जदि कहबा पूरा अधा ओडिसा भिजि जाइछि एवं लघुचापर रूप मध्य नेबो वर्षा, तेबे कोन अधिका अपडेट रहिछि एवं केउ सबु जिला गुडीकु वार्निंग जारी करा जाइछि हेवी रेनफॉल नै? ଦେଖନ୍ତୁ ସ୍ୱପ୍ନା, ସବୁଠୁ ବଡ଼ କଥା ହେଉଛି ସୃଷ୍ଟି ଘୂର୍ଣ୍ଣିବଳୟଟି ଲଘୁଚାପର ରୂପ ନେଇସାରିଛି ଏବଂ ବର୍ତ୍ତମାନ ଉତ୍ତର ପଶ୍ଚିମ ଏବଂ ତାର ପାର୍ଶ୍ୱବର୍ତ୍ତୀ ଅଞ୍ଚଳ ଯାହା ରହିଛି ଓଡ଼ିଶା ଏବଂ ପଶ୍ଚିମବଙ୍ଗର ସମୁଦ୍ର ଅଞ୍ଚଳରେ ହିଁ ଲଘୁଚାପର ରୂପ ନେଇଛି ଏବଂ ଅଧିକ ଘନୀଭୂତ ହେଉଛି। ଘନୀଭୂତ ହୋଇ ଯାହା ଆସନ୍ତା 24 ଘଣ୍ଟା ମଧ୍ୟରେ ଏହା ଏକ ସଦୃଶ ଲଘୁଚାପର ମଧ୍ୟ ରୂପ ନେବ, ଯାହା ଆକଳନ କରିଛି ଆଞ୍ଚଳିକ ପାଣିପାଗ ବିଭାଗ। ଯାହାର ପ୍ରଭାବରେ ଉପକୂଳ ଓଡ଼ିଶା ଏବଂ ଆଭ୍ୟନ୍ତରୀଣ ଓଡ଼ିଶାରେ ବର୍ଷା ଲାଗି ରହିଛି ଏବଂ ଯଦି କହିବା ଗତକାଲିଠୁ ଆରମ୍ଭ ହୋଇଛି ବର୍ଷା। ଏଥିସହ ଆସନ୍ତା 24 ଘଣ୍ଟା ପାଇଁ ଯାହାକି ଯେଉଁ 11 ଜିଲ୍ଲାକୁ ଅରେଞ୍ଜ ୱାର୍ଣ୍ଣିଂ ସହିତ 9 ଜିଲ୍ଲାକୁ ୟେଲୋ ୱାର୍ଣ୍ଣିଂ ଜାରି କରିଛି ପାଣିପାଗ ବିଭାଗ। ଏଥିସହ ଯଦି କହିବା କି ବିଶେଷ କରି ଯେହେତୁ ଉପକୂଳ ଓଡ଼ିଶା ବିଶେଷ ଭାବରେ ପ୍ରଭାବିତ ହେବ କୁହାଯାଉଛି ଏବଂ 11 ଜିଲ୍ଲାକୁ ମଧ୍ୟ ୱାର୍ଣ୍ଣିଂ ଜାରି କରାଯାଇଛି ଏବଂ ଯେଉଁ ରହିଲା ପାହାଡ଼ିଆ ଅଞ୍ଚଳ ସେଠି ମଧ୍ୟ ଭୂସ୍ଖଳନ ହେବାର ସମ୍ଭାବନା ରହିଛି ଏବଂ ମତ୍ସ୍ୟଜୀବୀମାନଙ୍କୁ ବାରଣ କରାଯାଇଛି ସମୁଦ୍ର ଭିତରକୁ ନ ଯିବା ପାଇଁ। ଆଉ ଗତକାଲିର ଯେଉଁ ଦୃଶ୍ୟ ଆମେ ଦେଖିଥିଲେ ଭୁବନେଶ୍ୱରର ସ୍ଥିତି ବେହାଲ ହୋଇଥିଲା, କାହିଁକିନା ବିଭିନ୍ନ ତଳିଆ ଅଞ୍ଚଳରେ ପାଣି ଜମିବା ସହିତ ବିଭିନ୍ନ ଯେଉଁ ସମସ୍ୟା ଉପୁଜିଥିଲା, ଯାତାୟତ ବ୍ୟବସ୍ଥା କଥା କୁହନ୍ତୁ ବା ଯେମିତି ମୋ ବସ୍ ବୁଡ଼ିବା କଥା ହଉ, ବିଭିନ୍ନ ଘଟଣା ସାମ୍ନାକୁ ଆସିଥିଲା। ଯଦି ଗୋଟିଏ ଦିନ ଲଘୁଚାପ ପ୍ରଭାବରେ ଗୋଟିଏ ଦିନ ବର୍ଷାରେ ଯଦି ଏଭଳିଆ ସ୍ଥିତି, ତେବେ ଆଗାମୀ ଦିନରେ 10 ତାରିଖ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଏଇଭଳିଆ ସ୍ଥିତି ଲାଗି ରହିବ ଯାହା ଆଞ୍ଚଳିକ ପାଣିପାଗ ବିଭାଗ ପକ୍ଷରୁ କୁହାଯାଇଛି ଏବଂ ସତର୍କ ରହିବା ପାଇଁ ମଧ୍ୟ କୁହାଯାଉଛି। ତଳିଆ ଅଞ୍ଚଳର ଅଧିବାସୀ ହୁଅନ୍ତୁ ବା ପାହାଡ଼ିଆ ଅଞ୍ଚଳରେ ଯେଉଁମାନେ ବସବାସ କରୁଛନ୍ତି ସେମାନଙ୍କ ପାଇଁ ମଧ୍ୟ ଭୂସ୍ଖଳନର ସମ୍ଭାବନା ରହିଛି, ତଳିଆ ଅଞ୍ଚଳରେ ପାଣି ଜମିବାର ସମ୍ଭାବନା ରହିଛି ଏବଂ ଯଦି କହିବା କି ଯାହା ରହିଛି 9 ଜିଲ୍ଲାକୁ ୟେଲୋ ୱାର୍ଣ୍ଣିଂ ଏବଂ 11 ଜିଲ୍ଲାକୁ ଅରେଞ୍ଜ ୱାର୍ଣ୍ଣିଂ ଜାରି କରାଯାଇଛି ଏବଂ ବିଶେଷ କରି ଉପକୂଳ ଓଡ଼ିଶା ଏବଂ ଆଭ୍ୟନ୍ତରୀଣ ଓଡ଼ିଶାରେ ବର୍ଷା ବର୍ତ୍ତମାନ ଜାରି ରହିଛି। ନିହାତି ଭାବେ କବିତା, ଯଦି କହିବା ରାଜଧାନୀ ଭୁବନେଶ୍ୱର କଥା କୁହନ୍ତୁ, କଟକ କଥା କୁହନ୍ତୁ, ରାସ୍ତା ଉପରେ 4-5 ଫୁଟ ପାଣି ଜମିବା ଫଳରେ ଗାଡ଼ି ମଟର ମଧ୍ୟ ବାଧାପ୍ରାପ୍ତ ହେଉଛି ଚଳାଚଳରେ, ତେବେ ସେ ନେଇ କିଛି ବ୍ୟବସ୍ଥା କରାଯାଇଛି କି? କାହିଁକିନା ଜଳ ମଧ୍ୟ ନିଷ୍କାସନ ହେଉନି ଏବଂ ଆଗାମୀ 11 ଯାଏଁ ପ୍ରବଳରୁ ଅତି ପ୍ରବଳ ବର୍ଷା ହେବ ବୋଲି ମଧ୍ୟ ପାଣିପାଗ ବିଭାଗ ସୂଚନା ଦେଇଛି। ନିହାତି ଭାବରେ ସ୍ୱପ୍ନା, ଇଏ ଗୋଟିଏ ଆଜିକାର ଘଟଣା ନୁହେଁ, ଯେଉଁ ପୂର୍ବ କିଛି ବର୍ଷ ହେଲାଣି ଏଇଭଳିଆ ଘଟଣା ହେଉଛି। ଯେତେବେଳେ ଲଗାଣ ବର୍ଷା ହୁଏ ଭୁବନେଶ୍ୱର ସ୍ଥିତି ବେହାଲ ହୁଏ, କେଉଁଠି ନା କେଉଁଠି ପାଣି ଜମେ, ଇସ୍କନ କଥା କୁହନ୍ତୁ ବା ତଳିଆ ଅଞ୍ଚଳ ଯେଉଁ ବସ୍ତି ବାସିନ୍ଦା ଯେଉଁଠି ରହୁଛନ୍ତି ସେ ଅବସ୍ଥା ବେହାଲ ହୁଏ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ, କାହିଁକିନା ପାଣି ଜମେ। ଗତକାଲିର ଦୃଶ୍ୟ ଯଦି କହିବା 4-5 ଫୁଟ ରାସ୍ତା ଉପରେ ପାଣି ଜମିଥିଲା, ବିଭିନ୍ନ ଅଞ୍ଚଳରେ ଜଳମଗ୍ନ ମଧ୍ୟ ହୋଇଛି ଏବଂ 10 ତାରିଖ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଏହି ସ୍ଥିତି ମଧ୍ୟ ଲାଗି ରହିବ ଏବଂ ଆଉ ଗୋଟିଏ ଲଘୁଚାପକୁ ଚାହିଁବି। ବର୍ତ୍ତମାନ କୋରାପୁଟରେ ଆମ ପ୍ରତିନିଧି ମନୋଜ ଦାସ ଆମ ସହିତ ଲାଇଭ୍ ଯୋଡ଼ିଛନ୍ତି। ମନୋଜ, ଆଜି ଯେଉଁ 11 ଜିଲ୍ଲାକୁ ୟେଲୋ ୱାର୍ଣ୍ଣିଂ ଜାରି କରାଯାଇଛି, ସେହି 11 ଜିଲ୍ଲା ମଧ୍ୟରେ କୋରାପୁଟ ଜିଲ୍ଲା ମଧ୍ୟ ରହିଛି ଏବଂ କୋରାପୁଟ ଜିଲ୍ଲାରେ ପ୍ରବଳରୁ ଅତି ପ୍ରବଳ ବର୍ଷା ନେଇ ମଧ୍ୟ ଆଲର୍ଟ ଜାରି କରାଯାଇଛି, ସେଠାରେ ବର୍ତ୍ତମାନର ସ୍ଥିତି କିଭଳି ରହିଛି ମନୋଜ?
निश्चित भाव स्वप्न देखो जदि वर्तमान जहाँ आईएमडी पक्ष सूचना दि जाए कि आगे जो आसूरी 24 घंटा कहीं देखो जो बंगोपसगर में लघुचाप बलय सृष्टि या फल जो 11 जिला को येलो वार्निंग अनेक जिला को ऑरेंज वार्निंग दि जाए से भितर रही रायगढ़ कोरापुट मलकानगिरी और नवरंगपुर ये 4 जिला को रही येलो वार्निंग दि जाए पाणीपाग विभाग तरफ आ खास करके जब कह बंधु गाँव में जी कह कोरापुट बंधु गाँ जो आंध्र सीमांत अंचल अच्छी से सब अंचल आगुरु जदि कह 155 मिलीमिटर जदि कह वर्षा रेकर्ड कर गत काली आईएमडी सूचना पर गत काली मध्यरात्रि 12 आज सकाल पर्यंत वर्तमान लगातार वर्षा होती आज जहाँ आम पाखे सूचना रही वर्तमान ये जो 7-8 घंटा समय भितर 5-6 मिलीमिटर वर्षा रेकर्ड कर आगुक पुणी वर्षा आहरी तीव्रता धरव बोली लोकों मन में कौटि ना कौटि भय रही है खास कर ड्रेनेज व्यवस्था कथ कह जयपुर में ये लगातार वर्षा लगी मझे अनेक स्थान में जयपुर ड्रेनेज अव्यवस्था देखा मिले जयपुर सहर पूरा जला जदि कह जलाजन्न हो रही है सहित जदि कह आगुरी जिते बड़े वर्षा विपद होता मलकानगिरी मोटु अंचल बना परिस्थिति देखा मिलता सहित जदि कह रायगढ़ कल्याण सिंहपुर में बना परिस्थिति देखा मिलता और जदि कह रायगढ़ में जो नागावली नदी रही से बना परिस्थिति देखा मिलता किसी पर्यटक जितेबाला लगातार वर्षा लगी नदी में पा आसा से समय से फसी जाते से ओड्राफ टीम और रेस्क्यू टीम बदल फल मिलित सहयोग फल से रेस्क्यू कर ये रही है स्थित सहित जदि कह अधिका एवं बर्तमान लोक भयभीत अच्छा मलकानगिरी जिले में जब कह अधिका लोक भयभीत अच्छा कहीं मलकानगिरी जिले में मात्र सप्ताह पूर्व लोक मैंने बना परिस्थिति देखते जितेबाला से लगातार वर्षा होता पाखापाखि 50-60 खंड गाँ जलमग्न होता से रेस्क्यू अपरेसन कर सहित प्रशासनिक तत्परता लगी लोकों जीवन जा नाला हूं तो सत कथ कि धन कह संपत्ति कथा कह लोकर अनेक धन सम्पत्ति नष्ट होता सहित रुआ बेउस अधिका क्षतिग्रस्त होता कहीं जो सब अंचल जो सब तलिया जमी जलमग्न हो रही है सेठी चाषीवासी मैंने जो निज चाष रुआ व्यवसाय करते सी सब नष्ट हो जाता तो ताकू वर्तमान आकलन कराए पुणी जितेबाला लगातार वर्षा एवं हाबक लगी लघुचाप फल पुणी एवं लोकों मन में कौटि ना कौटि गोटे भय रही कि जिते बर्षा आगुक जब नियंत्रण न होती देखिपुँ विजुआल से वर्षा आरंभ हो जाए तेज मनोज वर्षा आरंभ हो गला जदि कह कृत्रिम बन्या परिस्थिति केतेक स्थान में सृष्टि हो गला तेज तलिया अंचलवासी प्रशासन पक्ष कौन सब व्यवस्था करा जाए इवाक्युटेड कौन सी व्यवस्था करा जाए कि नहीं निश्चित सपना देखो जब मलकानगिरी कथ कह तेल मलकानगिरी जो स्थान अच्छी मलकानगिरी मोटु अंचल जो रही मोटु अंचल बना परिस्थिति को लेकिन सेमानकु जो बात्या आश्रयस्थल कि बन्या आश्रयस्थल को स्थानांतरित करमु पुनः थैथान नहीं कि गाँव में कराए कहीं पा जलस्तर हुए तो कमी कि पुणी जितेबाला लगातार वर्षा होगा लगी तो कौटि ना कौटि लोकों मन में भी भय अच्छी और प्रशासन मन में भी भय अच्छी कि कौट कौट कैजुआल्टी न हो कहीं सबुठ गुरुत्व रही कि जीरो कैजुआल्टी कितु ये तो रही है गोटे कथ कि जदि कह कोरापुट बंधु सीमांत जदि कथ कह सालुर सुंकी अंचल कथ कह से अंचल अधिक आमको लैंडस्लाइडिंग दृश्य देखा मिले तो ये बर्तमान जदि आम कह प्रशासनिक तरफ जो सब व्यवस्था करा कथ कौटि ना कौटि करूँ जो सब कथ कह रायगढ़ नागावली नदी कूल कथ कह से जो नौकिया लोक अच्छा से स्थानांतरित बर्तमान सुधा कर कहीं वर्षा जो परिमाण रही लगातार धीरे धीरे बढ़िया लगी तो निहत भाव प्रशासन तरफ चेस्टा कर आगुक जदि वर्षार परिमाण बढ़े जदि वर्षार तीव्रता बढ़े राज्य वर्षार विपद बढ़ी चलती समुद्र अशांत मत्स्यजीवी को समुद्र को जीवाक बारण कर आज जहाँ 11 जिला को ऑरेंज वार्निंग अलर्ट कर 11 जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं वार्निंग जारी कर आईएमडी पक्ष धन्यवाद कविता और मनोज आपण समस्त अपडेट पाई।